हेलो गाइस, आज मैं अपने एक स्टूडेंट से मिलने आया हूँ जो इधर काम कर रहे हैं। इनका कुछ प्रॉब्लम है जिसका सॉल्यूशन करने आया हूँ मैं। हाँ, पूछो क्या प्रॉब्लम है? हाँ सर, पूछ रहे थे ना कि नटूरे को सब खाओ। पता नहीं मीनिंग क्या होता है। मीनिंग है ना सर, एन है, ए है, टी यू आर, नटूरे। भटूरे भटूरे नहीं रे, उसे नेचर बोलते हैं पगले। अरे नेचर है सर, तो हम सोचे नटूरे ओकरा पढ़ते हैं, जैसे सब पढ़ते वैसे ओकरो पढ़ दिए नटूरे। यार कुछ प्रॉब्लम है? ना कुछ नहीं, वही पूछ रहे थे। हम 3 दिन से एग्जाम आया था ना, तो ओकरा में आया था नेचर के बारे में लिखे ले, नटूरे के बारे में। तो हम नटूरे हम नाटक के बारे में लिख दिए, तो वही हम सोचे नटूरे का तब तुम्हारा फुटोरे भी बर्बादे हैं, समझ रहे हो? अरे फुटेरे का होता है सर, फुटेरे अभी कुछ फुटोरे नहीं है। तुम्हारे हिसाब से फुटोरे, हम लोग के हिसाब से ठीक है। तुम्हारा भविष्य बर्बाद है इसमें। अरे फुटेरे ना, FTUER। Oh my